जवान प्रेम नहीं करता और गलती करने और उसी गलती को दोहराने की परिभाषा है। बुद्धिजीवी प्रेम सिर्फ कविताएं लिखता है। बुद्धिजीवी प्रेम सिर्फ कविताएं लिखता है और 60 की उम्र में भी खुद को जवान और जहीन बताता है। पर प्रेम तो प्रेम है बचपन बुढ़ापे जवानी की मिली जुली शैली, मिली जुली भाषा है। इसीलिए प्रेम कविताएं कभी पूरी नहीं होती और सच्चा प्रेम अक्सर आधा अधूरा रह जाता है। ठीक है, थोड़ी सी लाइट पोएम है और मैं रेडियो मिर्ची के लिए लिखता था, फन क्लब और स्माइल वो प्रोग्राम लिखा था, तो उसमें अक्सर ये थोड़ा लाइट सा होता था। गमगीन हूँ फिर भी मुस्कुराना चाहता हूँ। गमगीन हूँ फिर भी मुस्कुराना चाहता हूँ, एक मासूम से चेहरे को हंसाना चाहता हूँ। गमगीन हूँ फिर भी मुस्कुराना चाहता हूँ, एक मासूम से चेहरे को हंसाना चाहता हूँ। लोग कहते हैं गहरा है ये दिल, मैं खुद को डुबोकर आजमाना चाहता हूँ। रात गहरी तेज हवा चिराग बेबस, रात गहरी तेज हवा चिराग बेबस, आंखों से मेरी जंग चलती है हर पल, चांद से करना याराना चाहता हूँ, आंसुओं को वापस पी जाना चाहता हूँ। बना दूंगा जन्नत इस जमी को, बना दूंगा जन्नत इस जमी को, बस सफर में तुम्हारा साथ पाना चाहता हूँ। तीसरी कविता थोड़ी सी बड़ी है और जब बोर होना फाइनली बता देना भगवान बोर हो चुके हैं तो हम अलग अलग हो जाएंगे। ठीक है। जब भी मिला तुमसे कुछ इस कदर मिला, जब भी मिला तुमसे कुछ इस कदर मिला, ना कुछ तुम्हें मिला ना कुछ मुझे मिला, हर बार हम खाली हाथ लौटे। जब भी मिला तुमसे कुछ इस कदर मिला, ना कुछ तुम्हें मिला ना कुछ मुझे मिला, हर बार हम खाली हाथ लौटे। कहने को बहुत कुछ था, कहते तो शायद शब्द भी कम पड़ जाते। कहने को बहुत कुछ था, कहते तो शायद शब्द भी कम पड़ जाते, पर ना कुछ तुमने कहा ना कुछ मैंने कहा, हर बार हम खामोश रहे। मुलाकातों का सिलसिला बढ़ता गया, चाहतों का कारवां भी, पर हर बार की वही खामोशी, पर हर बार का वही खाली हाथ मिलना जीवन में लंबे समय तक चलता रहा। कहीं कोई कसक रह गई थी, ना कुछ पाने का हर्ष था ना कुछ खोने का गम, हर बार हम मिलकर अलग हो जाते, शायद मिलते ही थे अलग हो जाने के लिए। सोचा था मुलाकातों को आयाम मिलेगा, खाली हाथों में एक दूसरे का हाथ होगा, खामोशी में भी बातें होंगी, मैं तुम्हें पाकर तुम्हारा हो जाऊंगा, पर यह तो महज एक ख्वाब था, कभी नहीं पूरा होने वाला ख्वाब। वह कैंटीन, वह बस स्टॉप, वह कॉलेज की सीढ़ियाँ, वह कैंटीन, वह बस स्टॉप और कॉलेज की सीढ़ियाँ, आज भी ढूंढता हूँ तुम्हें, तुम कहीं दिखाई नहीं देती, शायद खो गई हो चांद तारों के बीच, इस धरती के लिए शायद तुम बनी ही नहीं थी। एक छोटी सी कविता है और एक बेहद छोटी सी कविता है।
एक मुस्कुराता हुआ मासूम सा चेहरा, एक मुस्कुराता हुआ मासूम सा चेहरा, जिसे देख मेरी बेख्वाब जिंदगी आई है पसंद। फिर भी देखकर उसे जाने क्यों हो जाती हैं आंखें बंद। अब वही तमन्ना मिलती नहीं जो चाहे, आंखों में हो कब्र तेरी, बाहों में हो बाहें। बिल्कुल बिल्कुल। उसका ख्याल मेरी देह पर चढ़े खाल की तरह है। उसका ख्याल मेरी देह पर चढ़े खाल की तरह है। जब आता है तो गुलाबी ठंड मेरी धूप का एक कतरा मेरी रूह पर फैल जाती है, और जब जाता है तो देह उघाड़ हो जाती है। कभी कभी सोचता हूँ कि ये कम वक्त आता ही क्यों है। चलो आप ही गिरा दो, देह आत्मा को लहूलुहान कर हृदय से दूर जाता ही क्यों है। पर ख्याल तो क्या है, उसका आना और जाना दोनों ही लगा रहेगा। देह सत्य है, शाश्वत है, ओजस्वी है। अब तो इसे ढकने का जतन हमें सीख ही लेना चाहिए। एक थोड़ी सी अलग है, और वो प्रेम जैसी है, प्रेम नहीं है वो, ठीक है। और वो जरूरी कविता है और मैं जरूर सुनाना चाहूँगा। पत्थरों को काटकर सौंदर्य तलाशता हुआ कलाकार, पत्थरों को काटकर सौंदर्य तलाशता हुआ कलाकार कल्पना करता है एक स्त्री की छैनी और हथौड़े से करता है उस स्त्री की पीठ, पेट, जांघ और छातियों पर वार। कलाकार की कल्पना और छैनी के परस्पर वार से पत्थर लेने लगता है दैवीय आकार, और दूर कहीं से कुछ स्त्रियों के रोने की आवाजें आती हैं। दरअसल कुछ भाव पत्थरों को भी संजीदा बना देते हैं।